এক যুবককে পিটিয়ে খুন করার অভিযোগ উঠল ঘটনাটি ঘটেছে সোমবার রাতে আসানসোল কুলটি থানা চিনাকুড়ি এলাকায় মৃত যুবকের নাম গোপাল মাহাতো মৃতের পরিবারের অভিযোগ সোমবার রাতে এলাকার বেশ কয়েকজন গোপাল মাহাতোকে বাড়ির সামনে থেকে তুলে নিয়ে গিয়ে তাকে বেধরক মারধর করে চিনাকুড়ির ডিসপেন্সারির কাছে ফেলে দিয়ে যায় খবর পেয়ে রাত সাড়ে দশটা কুলটি থানা নিয়ামতপুর ফাঁড়ির পুলিশ অচৈতন্য অবস্থায় গোপাল মাহাতোকে উদ্ধার করে আসানসোল জেলা হাসপাতালে নিয়ে আসে সেখানে চিকিৎসা চলাকালীন রাত সাড়ে এগারোটা নাগাদ তার মৃত্যু হয় মঙ্গলবার দুপুরে আসানসোল জেলা হাসপাতালে যুবকের মৃতদেহের ময়নাতদন্তের জন্য নিয়ে যাওয়া হয় 퍼터 제가지 가자 아 저기 <laughs> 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 सरसोई मेरा हस्बैंड हमको फोन किया था हम बोल रहे आ रहे हैं हम घर कवाड़ी खोल के रखना तो हम लोग कवाड़ी खोले देखे नहीं आ रहा फोन कर रहे तो फोन रिंग हो रहा मगर उठा नहीं रहा बाहर गए तो हम लोग को पता चला इसको एरिया ऑफिस में मार रहा तो हम लोग फिर टेम्पू उम्पू बुलाएँ तो आने में टाइम लग गया टेम्पू गए हम लोग एरिया ऑफिस देखे एरिया ऑफिस में न शीतलपुर से हम लोग गोटा खोज के आए घर पहुँचे बस्ती फिर हम लोग नहीं मिला उसके बाद बस्ती में जब आए तो जो जो मारा है ना उसी का बहन लोग हम लोग को बोल रहा है कि तुम्हारा हाँ पति को मार के फेंक दिया है शीतलपुर में वहीं पर गिरा हुआ है तब हम लोग देखिए यही झगड़ा उगड़ा बहुत पहले से ही देखिए झगड़ा चल रहा है और बीच में कुछ दिन पहले एक दो महीना पहले झमेला किया हाथ पर टूटा हम लोग का लड़का को तो हम लोग दादा के पास में गए सब सोल्यूशन निकाल दिया सब सोल्व सब कर दिया लेकिन फिर भी ये लोग जानबूझ के झमेला उमेला करता है मनसा पूजा का पाठा बलि दिया था मेरा भाई का दीदी तो राधा नगर जा रहा था खाने के लिए तीन लोग पंद्रह बीस जन गाड़ी में पकड़ करके एकदम मारा पीटा गाड़ी में लोड किया जब देखा मर गया तो जाकर कर के हॉस्पिटल ग्राउंड में फेंक दिया फिर और मेरा भाई का चक्कर चल रहा था तो अनिल उस टाइम जेल में था तो उसका आने का बाद में भी ये लोग हमला उमला किया तो पैर हाथ टूटा टूटी हुआ है तो फिर मतलब बोला कि ठीक है एकदम सब चीज़ एकदम सोल्फ है लेकिन फिर भी ये लोग एक उसका फिर एक महीना का बाद में हम मेरा मार करके माथा फोड़ा था फिर हम वो भी जाने दिए फिर भी प्रशासन कोई भी एक्शन नहीं लिया